Hello everyone, this is study class 8. In this video we will talk about class 8 science chapter 13 sound exercise question answers. This is part 2 of this video. Now let's continue with the question answers. In question number 7 we have identify the part which vibrates to produce sound in the following instruments. तो हमें कुछ इंस्ट्रूमेंट्स दिए हुए हैं और हमें इसमें बताना है कि इन तीनों में से कौन कौन सा पार्ट वाइब्रेट करता है साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। जब हम इन्हें बजाते हैं तो इनमें से कौन सा पार्ट वाइब्रेट होता है। तो फर्स्ट पार्ट है ढोलक। तो ढोलक में स्ट्रेच मेम्ब्रेन वाइब्रेट होता है जब हम इसे बजाते हैं। तो स्ट्रेच मेम्ब्रेन वाइब्रेट होता है साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। बी पार्ट है सितार। तो सितार में क्या वाइब्रेट होता है, सितार में स्ट्रिंग्स वाइब्रेट होते हैं। तो जो सितार के स्ट्रिंग्स होते हैं वो वाइब्रेट होते हैं साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। सी पार्ट है फ्लूट। तो फ्लूट में एयर कॉलम वाइब्रेट होता है साउंड प्रोड्यूस करने के लिए। तो जो फ्लूट होती है बांसुरी उसमें एयर कॉलम वाइब्रेट होता है। Now talking about question number 8, what is the difference between noise and music? Can music become noise sometimes? तो हमें ये बताना है कि नॉइज़ और म्यूज़िक के बीच में क्या डिफरेंस है। हम कैसे पहचाने कि ये नॉइज़ है या फिर म्यूज़िक, तो वो तो हमें पता ही लग जाता है। तो क्या म्यूज़िक कभी कभार नॉइज़ बन सकती है? So its answer is music is a sound which produces a pleasing sensation. Noise is an unwanted and unpleasant sound. Yes, music can become noise when it's too loud. So म्यूज़िक क्या होता है? तो म्यूज़िक एक साउंड होती है जो एक सेंसेशन प्रोड्यूस करती है। तो म्यूज़िक को सुन के हमें वो साउंड अच्छी लगने लग जाती है। तो अब बात करते हैं नॉइज़ की। तो नॉइज़ क्या होता है? नॉइज़ एक अनवांटेड और अनप्लीजेंट साउंड होती है। नॉइज़ हमें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, उसे सुन के हमारे कानों में दर्द हो जाता है। तो नॉइज़ के कुछ हार्मफुल इफ़ेक्ट्स भी होते हैं जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि क्या म्यूज़िक कभी कभार नॉइज़ बन सकती है? तो इसका आंसर है येस। क्योंकि अगर हम साउंड की आवाज़ तेज़ कर दें तो म्यूज़िक नॉइज़ भी बन सकता है। जो इंस्ट्रूमेंट म्यूज़िक प्रोड्यूस कर रहा है अगर हम उसकी आवाज़ तेज़ कर दें तो नॉइज़ भी बन सकता है और हमारे कानों में दर्द होने लग जाता है इसकी वजह से। In question number 9 we have list sources of noise pollution in your surroundings. तो हमारी सराउंडिंग्स में यानी कि हमारे आसपास कौन से सोर्सेज हैं नॉइज़ पोल्यूशन के जो नॉइज़ पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। So its answer is major causes of noise pollution are sounds of running vehicles, bursting crackers, machines, loudspeakers, TV and kitchen appliances etc. तो जो मेजर कॉसेज होते हैं नॉइज़ पोल्यूशन के जो हमारे आसपास नॉइज़ पोल्यूशन क्रिएट करते हैं वो ऑब्जेक्ट्स, तो वो है व्हीकल्स। जैसे रोड पर व्हीकल्स चलते हैं, अगर हमारा घर रोड के पास हो तो जो रोड पर व्हीकल्स चलते हैं रनिंग व्हीकल्स, तो उसकी वजह से वो बहुत शोर मचाते हैं तो वो नॉइज़ पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। और बर्स्टिंग क्रैकर्स, अगर कोई पटाखे फोड़ रहा हो और बहुत शोर होता है ना, बूम सी आवाज़ आती है पटाखे में, तो ऐसे ही नॉइज़ पोल्यूशन क्रिएट होता है। और मशीन्स, जैसे मशीन्स चलती है जैसे वॉशिंग मशीन हो गई तो वो भी आवाज़ करती है। लाउड स्पीकर्स, टीवी और किचन एप्लियंसेस, तो किचन एप्लियंसेस होते हैं जैसे कि मिक्सर। तो मिक्सर को हम चलाते हैं कुछ मिक्स करने के लिए तो वो साउंड प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से नॉइज़ पोल्यूशन हो जाता है। सो ये कुछ सोर्सेज हैं नॉइज़ पोल्यूशन के। क्वेश्चन नंबर 10 इज एक्सप्लेन इन व्हाट वे नॉइज़ पोल्यूशन इज़ हार्मफुल टू ह्यूमंस। तो नॉइज़ पोल्यूशन किस तरीके से हार्मफुल हो सकता है ह्यूमंस के लिए। तो नॉइज़ पोल्यूशन के क्या क्या नुकसान हैं, तो इस क्वेश्चन में वही बताना है। लैक ऑफ स्लीप, हाइपरटेंशन दैट इज हाई ब्लड प्रेशर, एंजाइटी एंड मेनी मोर मे बी कॉज्ड बाय नॉइज़ पोल्यूशन। सो लैक ऑफ स्लीप यानी कि नींद की कमी, नींद ना आना रात को, तो लैक ऑफ स्लीप ये हो गया। इसकी वजह से नॉइज़ पोल्यूशन की वजह से इफ़ेक्ट पड़ता है हमारे कानों में। हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर, इससे हमारा ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है, इंक्रीज़ हो जाता है नॉइज़ पोल्यूशन की वजह से। और एनजाइटी यानी कि हमें किसी चीज़ की एक टेंशन होने लग जाती है नॉइज़ पोल्यूशन की वजह से। और मैनी मोर मे बी कॉज्ड बाय नॉइज़ पोल्यूशन, और बहुत सारी दिक्कतें भी हो सकती है नॉइज़ पोल्यूशन की वजह से। सो ये बहुत हार्मफुल है ह्यूमंस के लिए।
Question number 11 is, your parents are going to buy a house. They have been offered one on the roadside and another 3 lands away from the roadside. Which house would you suggest your parents should buy? Explain your answer. सो आपके पेरेंट्स एक हाउस खरीदने जा रहे हैं और उन्हें 2 हाउस ऑफर किए गए, एक जो रोड साइड पर है और एक जो 3 लैंड्स अवे है रोड साइड से, यानी कि 3 गली छोड़ के दूर है रोड साइड से। तो आप कौन सा हाउस सजेस्ट करेंगे कि आपके पेरेंट्स को वो हाउस खरीदना चाहिए? तो हमें इसका रीज़न भी बताना है। House which is near to roadside will have more noise pollution. I would suggest the house which is 3 lands away from the roadside because noise pollution will be less. जो हाउस रोड साइड के पास है, यानी कि रोड साइड पर व्हीकल्स भी, रनिंग व्हीकल्स भी चलते रहते हैं ना, तो वो उसकी वजह से नॉइज़ पोल्यूशन होता है। तो जो रोड साइड पर हाउस होगा वहाँ पर बहुत ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन होगा। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि हमें 3 लैंड्स अवे वाला जो हाउस है, 3 गली छोड़ के रोड साइड से, वो वाला हाउस हमें ख़रीदना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो नॉइज़ पोल्यूशन है वहाँ पर कम हो जाएगा। 3 गली छोड़ के अगर हम दूर चले जाएंगे उससे तो जो नॉइज़ पोल्यूशन है वो कम हो जाएगा। Whereas if we talk about the house on the road sides, so वहाँ पर noise pollution ज़्यादा होगा रनिंग व्हीकल्स की वजह से। Question number 12 is, sketch lyrics and explain its function in your own words. So इस क्वेश्चन में हमें लिरिक्स का डायग्राम बनाना है, स्केच करना है और उसके हमें फंक्शंस भी एक्सप्लेन करने की क्या क्या फंक्शंस हैं। सो पहले हम इसके फंक्शंस देख लेते हैं, फिर बाद में हम इसका स्केच देखेंगे। Larynx is known as voice box. In humans, sound is produced by the voice box or larynx. Two vocal cords are stretched across the voice box or larynx in such a way that it leaves a narrow slit between them for the passage of air. When the lungs force air through the slit, the vocal cords vibrate, producing sound. लैरिंग्स को हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं। लैरिंग्स का दूसरा नाम है वॉइस बॉक्स। तो ह्यूमंस में जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो वॉइस बॉक्स की वजह से ही होती है, वॉइस बॉक्स या फिर लैरिंग्स। 2 वोकल कोड्स फैले हुए होते हैं अक्रॉस द वॉइस बॉक्स और लैरिंग्स इन सच अ वे। तो वो 2 वोकल कोड्स फैले हुए होते हैं वॉइस बॉक्स और लैरिंग्स के अक्रॉस, इस तरीके से फैले होते हैं कि वो एक नैरो स्लिट छोड़ दे उनके लिए, क्योंकि 2 वोकल कोड्स के बीच में, ताकि जो एयर है वो आर पार हो सके, यानी कि आ जा सके। सो जब लंग्स एयर फोर्स करते हैं थ्रू द स्लिट, तो जो वोकल कोड्स होते हैं वो वाइब्रेट हो जाते हैं और इनकी वजह से साउंड प्रोड्यूस होती है। तो अब स्केच देख लेते हैं वॉइस बॉक्स का। सो ये स्केच है और ये जो होते हैं ये वोकल कोड्स होते हैं। Question number 13 is, lightning and thunder take place in the sky at the same time and at the same distance from us. Lightning is seen earlier and thunder is heard later. Can you explain why? So जो लाइटनिंग होती है और थंडर, लाइटनिंग यानी कि रोशनी और थंडर यानी कि साउंड, जो आवाज़ होती है। सो लाइटनिंग एंड थंडर एक ही टाइम पर स्काई पर, यानी कि एक ही जगह प्लेस लेते हैं, यानी कि स्काई पर से, और सेम डिस्टेंस होता है उनका। लेकिन जो लाइटनिंग है, लाइटनिंग हमें जल्दी दिख जाती है, यानी कि रोशनी हमें जल्दी दिख जाती है, लेकिन जो साउंड होती है वो हमें बाद में सुनाई देती है। पहले हमें रोशनी दिखती है, फिर हमें बाद में साउंड सुनाई देती है। ऐसा क्यों है, ये हमें एक्सप्लेन करना है। द स्पीड ऑफ लाइट इज मोर देन दैट ऑफ स्पीड ऑफ साउंड. लाइट ट्रेवल्स मच फास्टर देन साउंड. दैट इज वाई लाइटनिंग इज सीन अर्लियर एंड थंडर इज हर्ड लेटर. तो जो लाइट की स्पीड होती है ना वो ज़्यादा है स्पीड ऑफ साउंड से, यानी कि लाइट की स्पीड तेज़ है साउंड की स्पीड से, और लाइट ज़्यादा तेज़ी से ट्रेवल करती है, यानी कि फास्ट ट्रेवल करती है साउंड से। तो इसीलिए जो लाइटनिंग है वो हमें जल्दी दिख जाती है और हमें साउंड बाद में सुनाई देती है, क्योंकि जो लाइट की स्पीड है वो ज़्यादा है स्पीड ऑफ साउंड से। With this, we have completed our chapter, Class 8 Science Chapter 13, Sound Exercise Question Answers.